तो बुलेट की चैन की आवाज़ सुन लो भाई, कितनी ज़्यादा साउंड आ रही है चैन में से। चेक कर लो। अब इसका परमानेंट सोल्यूशन बताएंगे आपको कि कैसे आप इसको सोल्व कर सकते हो भाई। अभी एक अच्छे से प्लेस पे चलते हैं पहले तो, जहाँ पे बैकग्राउंड नॉइज़ ना हो, फिर आपसे डिटेल में बात करते हैं कि कैसे आप इसको सेट कर सकते हो घर पे ही, और यानी कि बुलेट चलाने की फील ले सकते हो बिल्कुल स्मूथ। ये देखो कैसे साउंड कर रहे हैं, इसी वजह से तार टूटती है भाई इनकी। चला के देखते हैं भाई कैसी फील आ रही है और चैन की साउंड कितनी आ रही है। ओ भाई साहब, हाँ जी, तो कैसे आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग, वो भी बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव क्यों रहने वाला है भाई? क्योंकि आज मैं आपको रियलिटी बताऊंगा बुलेट की, जिनके पास भी ओल्ड स्टैंडर्ड है ना, या न्यू स्टैंडर्ड है, या पुट्ठे गेयर वाली है, तो उन सभी भाइयों को ना एक ही प्रॉब्लम आती है भाई कि ना इसकी चैन की नॉइज़ बहुत ही ज़्यादा है भाई। मन ख़राब हो जाता है बंदे का चलाने के टाइम। अगर इसकी चैन से साउंड आ रही है ना, तो सलेंसर से ज़्यादा नॉर्मल स्पीड पे ना चैन की साउंड आती है भाई। तो आज इसका सोल्यूशन बताएंगे। और अगर आपको बुलेट चलाने की फील लेनी है ना बिल्कुल स्मूथली, तो आप क्या क्या काम कर सकते हो घर पे ही भाई, ताकि आपको बुलेट चलाने की फील सबसे ज़्यादा आएगी उस टाइम पे जब आप ये काम करने के बाद बुलेट चलाओगे ना, तो एक नंबर फील आने वाली है भाई। और ये काम आपने कम से कम हफ्ते से 10 दिन के अंदर अंदर दोबारा करना ही करना है। एक हफ्ते बाद यानी कि रूटीन में करना ही पड़ेगा अगर आपको स्मूथली बुलेट राइड करनी है। तो अभी आपको डिटेल में चेक कराते हैं क्या क्या काम आपने करने हैं। और अभी मैं आपको चैन की नॉइज़ चेक कराता हूँ चैन ल्यूब करने से पहले, और कैसे आपको मेंटेन करनी है वो भी आपको बताएंगे अभी इस व्लॉग में। तो अगर आप बुलेट ले रहे हो भाई, तो ये चीज़ आप लेके रख लो घर पे। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहने वाली है आपके बुलेट के लिए, और आपका काम भी आसान हो जाएगा। क्योंकि नॉर्मली चैन से साउंड आनी ही आनी है भाई, क्योंकि इसमें चैन कवर होता नहीं, आपको पता ही है सबको। तो इसमें डस्ट वगैरह ज़्यादा जाती है। कम से कम हफ्ते 10 दिन बाद इसकी चैन को ल्यूब करना पड़ता है भाई, ठीक है ना। अब देख लो आप, बिल्कुल ही सूखी चल रही है चैन अपनी। और आज इसको ल्यूब करेंगे इसके साथ भाई। इसमें मैंने डाल रखा है जो अपनी बुलेट में इंजन ऑयल डाल रखा है ना, कैस्ट्रॉल पावर 1 क्रूज़ न्यू वाला, काला नहीं, बिल्कुल फ्रेश न्यू, वो डाल रखा है। क्योंकि वो थोड़े लंबे टाइम तक चल भी जाता है भाई, थिकनेस अच्छी होती है उसकी। जो ख़राब इंजन ऑयल डालते हैं ना, वो तो काम ख़राब करने वाला ही सीन है बस। नॉर्मली बस 1-2 घंटे 4-5 घंटे के लिए काम करेगा, उसके बाद दोबारा फिर वही काम हो जाएगा। और जैसे इसकी क्लच होगी, ब्रेक होगी, ठीक है, क्लच लीवर, ब्रेक लीवर, तो इनमें भी चैन ल्यूब करेंगे ताकि इनकी जो वायर वगैरह ना, ये अच्छे से स्मूथ परफॉर्मेंस दे। और क्लच वगैरह की वायर है वो भी बिल्कुल स्मूथ, तभी भाई बुलेट चलाने का मज़ा आएगा। और जैसे इसका साइड स्टैंड हो गया ना भाई, कईयों को हार्ड हो जाता है, तो उसमें भी थोड़ा बहुत तेल दे दिया करो तो बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। तो अभी सबसे पहले बुलेट को करते हैं स्टार्ट। आपको चेक कराता हूँ मैं कि कैसी साउंड आ रही है भाई चैन की अभी इसकी, और उसके बाद ल्यूब करने के बाद कैसी साउंड बढ़ने वाली है इसकी अपनी बुलेट की। तो देख लो, अभी स्टार्ट करते हैं इसको। गियर में डालता हूँ भाई। चेक कर लो भाई, चैन की नॉइज़ चेक कर लो कितनी नॉइज़ आ रही है चैन की। यहाँ से ज़्यादा आ रही है, ठीक है। यहाँ से चेक कर लो चैन की नॉइज़ कितनी आ रही है। तो अब चेक कर लो भाई चैन की नॉइज़ कितनी आ रही है, देखो। अब इसको बिल्कुल स्मूथ कर देंगे भाई। अब देखो भाई चैन की साउंड कितनी है ना, अब इसको स्मूथ कर देंगे बिल्कुल। खुद देखना आप रिजल्ट, कितनी स्मूथ हो जाएगी चैन की साउंड, बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। चेक कर लो, गायब होगी।
जरूरत पड़ी है भाई। चैन की साउंड बिल्कुल ही खत्म हो गई है, होगी बिल्कुल सुन। देख लो, चेक कर लो, यहाँ से भी चेक करा दो एक बार, थोड़ा यहाँ से भी ट्यूब कर देगा इसमें। देखो अब चेक कर लो भाई, 0% साउंड रह गई है चैन की। चेक कर लो, अभी आगे से भी चेक कराता हूँ। बिल्कुल ही चैन की साउंड खत्म हो गई है। तो ये काम आपने करना है। और अभी देखो क्या सीन होएगा भाई। अभी इसमें चैन ल्यूब तो कर दिया, इंजन ऑयल दिया मैंने, चैन ल्यूब नहीं इंजन ऑयल, ठीक है। और अब चेक करना आप, अभी व्हील साफ़ है अपना पूरा कंप्लीट। अब ये थोड़ी देर के बाद ना भाई बिल्कुल काला हो जाएगा, यानी कि एक बार साफ़ करना पड़ेगा। बाकी ये वाला काम अपना डन हो गया भाई। और चेक कर लो स्लो साउंड, कोई बात नहीं। अब देख लो भाई, नॉर्मली अपनी चैन तो ल्यूब हो गई है, पर लेकिन एक बार भाई व्हील दोबारा फिर साफ़ करना पड़ेगा। इस चीज़ से मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान हूँ भाई। कंपनी वालों ने चैन तो दे दिया, पर लेकिन चैन कवर का भी एडजस्ट करना था सिस्टम उनको, कि अगर चैन कवर होता ना तो ये काम नहीं होता इतना। कुछ कमियाँ तो हैं बुलेट में, चलो कोई बात नहीं, अब तो आदत हो गई है भाई ये काम करने की। तो आप भी ध्यान रखना, आपको भी ये चीज़ लेके आनी है। और अब कर लेते हैं भाई, जैसे इसके ब्रेक पैडल है ना, यहाँ से ये यहाँ भी थोड़ा इंजन ऑयल दे दिया करो भाई इसमें, ये स्मूथ हो जाएगी आपकी यहाँ से, ठीक है। ये चीज़ होगी। और उसके बाद अपनी किक होगी, जैसे किक साउंड करती है ना खुलते टाइम, तो किक में भी थोड़ा होता ये दे दिया करो। ये मेंटेनेंस टिप्स है भाई। मेरे को किसी मैकेनिक ने बोला था भाई, तेरे को ना ये बुलेट मैकेनिक बना के छोड़ देगी, वही काम हो गया भाई। जब से बुलेट आई है ना, आधा मैकेनिक तो मैं वैसे ही बन गया भाई। यामा और बुलेट का यही सीन है भाई, जिन भाइयों ने भी रख रखी है ना, आधे मैकेनिक तो वो बन गए हैं। बस एक काम रह गया इंजन फिट वगैरह करना, बाकी ऊपर ऊपर से तो सारा काम उनको पता ही है भाई, कहाँ से क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है, क्या सोल्यूशन है। तो वैसे नॉलेज होनी भी चाहिए भाई, अच्छी बात है। बाकी अगर बुलेट चलाने की असली फील लेनी है ना, तो ये काम तो आपको करने पड़ेंगे। और अभी करते हैं इसके, जैसे ब्रेक वगैरह होगी है इसमें चैन ल्यूब करेंगे, और क्लच वगैरह है उसमें चैन ल्यूब करेंगे। लो जी, कैमरा सेट कर लो। इसका फ़ायदा यही है भाई कि ना, जैसे आपकी वायर वगैरह टूटने लग रही है ना, एक तो वो नहीं टूटेगी जल्दी, ठीक है। और स्मूथनेस बनी रहेगी इसकी पूरी, चलाने में मज़ा भी आएगा। ये हो गया। अब कर लेते हैं भाई क्लच लीवर इसका। ये देखो कैसे साउंड कर रहा है, इसी वजह से तार टूटती है भाई इनकी। ऐसे अगर आपको अच्छे तरीके से ल्यूब करना ना, तो भाई इंजेक्शन लगाना पड़ेगा इसमें। इंजेक्शन मैंने पहले आपको चेक कराया था, बाकी अभी के लिए तो नॉर्मली वैसे वो करते हैं इसमें। क्लच की तार में तो ना भाई वही चलता है, इसमें इंजेक्शन अंदर लगा के ना पूरा अंदर तक, यानी कि वहाँ नीचे तक निकल के आएगा ये इंजन ऑयल अपना। यहाँ भी दे ही देते हैं भाई इसमें, इसके अंदर। देखो होगी भाई स्मूथ बिल्कुल, जो चिटर पटर साउंड थी ना वो सारी ख़त्म हो गई है। यहाँ से ना इसमें थोड़ा ज़्यादा स्पेस है, इजीली अंदर चला जाएगा भाई इंजन ऑयल। तो देखो बिल्कुल स्मूथ हो गई तार इसकी। तो ये काम अपने करने हैं। और एक इसका स्टैंड में भी आपने ज़्यादा नहीं देना भाई, थोड़ा सा दे दिया करो, क्योंकि फिर ये ज़्यादा लूज हो जाएगा, फिर अपने आप आगे पीछे भागेगा ये।
ये तो सही हो गया भाई। और एक देंगे यहाँ से भाई, जैसे ये है ना अपने, ये पॉइंट है, ये हो गए और ये पॉइंट हो गया ऊपर से। बाद में इसको साफ़ कर दूंगा मैं, अभी तो नॉर्मल मेंटेनेंस चल रही है इसकी। तो ये मेंटेनेंस टिप्स है भाई, आपको फॉलो करनी पड़ेगी अगर आपको ब्रेकिंग एक्सपीरियंस स्मूथ चाहिए, बिल्कुल क्लच एक्सपीरियंस बिल्कुल स्मूथ चाहिए, तो ये आप काम, अगर आपको क्लच और ब्रेक एक्सपीरियंस सही चाहिए ना बिल्कुल स्मूथ, तो ये काम आपको करने पड़ेंगे भाई। अब टोटली फ्री हो गया बिल्कुल ही। यही काम सर्विस में करते हैं भाई, अगर आप ये काम नॉर्मली करते रहो ना तो सर्विस के टाइम भी जरूरत नहीं है इतनी, और चलाने में मज़ा भी आएगा भाई बुलेट का। आज इस पर यही काम करना है, मैंने काफ़ी टाइम बाद निकाली थी आज मैं फ्री था। तो सबसे पहले मैं यही काम करता हूँ भाई, चलानी बाद में, पहले नोटिस करनी है भाई कहाँ से कौन सी साउंड आ रही है, उसको 100% डन करने के बाद फिर चलाने का मज़ा है भाई। तो अभी अपनी बुलेट का मेंटेनेंस का काम ख़त्म हो गया भाई। ब्रेक लीवर भी अच्छे से ल्यूब कर दिए और क्लच भी अच्छे से ल्यूब हो गया भाई, बिल्कुल स्मूथ हो गया, ब्रेक वगैरह नीचे की और चैन ल्यूब, ठीक है। अभी चला के देखते हैं भाई कैसी फील आ रही है और चैन की साउंड कितनी आ रही है। ओ भाई साहब, ये भाई इसमें लगा, देख लो भाई, सही बोलते हैं कि बुलेट बैक में मारती है भाई, मारती है सच में। अब आया भाई मज़ा, बिल्कुल 0-0 साउंड हो गई चैन की। तो आपको वही ऐसी प्रॉब्लम आ रही है ना, तो आपने भी यही काम करना है, ज़्यादा देर का काम नहीं है, ये काम करोगे तो अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा भाई बुलेट चलाने का। तो एक बार ट्राई जरूर करना भाई आप भी। तो आप कमेंट करना आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी भाई, और प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसा लगा, तो आप भी ऐसे ट्राई करना, एक नंबर रिजल्ट है भाई, ठीक है। और ऐसे इन्फॉर्मेटिव व्लॉग, मॉडिफिकेशन व्लॉग और मोटो व्लॉग भी आपके लिए अब जल्दी आएंगे भाई, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग व्लॉग में, टेक केयर, बाय बाय।